हेलो हाय नमस्कार फ्रेंड्स समस्ते केमती अच्छी आशा करुँची भगवान को कृपार समस्ते मस्त वाला बढ़िया थे एंड जमती कि जानते कि मु 3 days हम फुल ज्वर में पड़ जाइए मतलब पेसेंट हो जाइए एंड जमती जानते कि मेडिसिन भी चलुची एंड टे घरोई नुस्खा भी चलची जमती कि माँ टे रेड लेमन टी सका इवनिंग रे बन दौरान गला खसखस होची बोली मेडिसिन भी खाऊची विथ गरम पानी रे लुण पकईकी जमती जानते कुड़ी करुँचे एंड काश प्रबल होची तो फिर काश कफ सिरप भी खाऊची आशा कर जल्दी जल्दी भल हो जमती कि मुझे आज एक्चुअली आज जो वीडियोटा मुझे पोस्ट करी यूट्यूब रे तो पंडित रघुनाथ मुर्मू मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल रो पार्ट 1 वीडियोटा जोड़ा थिला एंड मु कही कि नेक्स्ट सेकेंड पार्ट वीडियोटा मु ता परदिन नहीं कि आसबि एंड जमती कि जानी कि मोर तबीयत भल नहीं एंड मु जाई पारनी तो फिर सेकेंड पार्टा तार नेक्स्ट डे मु नहीं कि आसबि एंड आशा करछि आपण माने मो सहित बनी होइकी रहिबे एंड मोर तबीयत जल्दी जल्दी भल होला परे आमे पुणी थे जीवु एंड आपण मानक पई पुणी थे सेकेंड पार्ट रो वीडियोटा मु नहीं कि आसबि तो फिर जमती जानते कि थंडारे ज्वरटा अवश्य एबे नाही फीवर भल हो जाइए तो फिर ठंडाटा गला बस जाऊँगी एंड ठंडा अच्छी काश हो प्रबल तो फिर चलते आज गोटे बढ़िया से लेमन टी बनैबा रेड लेमन टी जोड़ा कि माँ बन दिखती सब आज टे मु ट्राए करी कौन पाई मु प्राय बनाएनी घरे किसी एंड सब माँ कि भौणी जी हेले भी करके दिखती मु करेनी ठक छुआटा तो से करेनी तो फिर आज टे ट्राए कर मस्त वाला गोटे कड़वा चाय बनैबा ताकि गला टे क्लीयर हो एंड ठंडा टे जल्दी जल्दी भल हो एंड ताकि मु जल्दी जल्दी ड्यूटी जॉइन करबे एंड आपण मानक पई गोटे सेकेंड पार्ट रो वीडियोटा नहीं कि आसीबी तो फिर देखि पारुथिबे ये होची हमर देसी नुस्खा ठंडा भल होबार एंड मो माँ सब बेले करके दियंती मॉर्निंग रे इवनिंग रे 2 times प्राय एंड जेहेतु ठंडा भल होनी जानी कि गाँव रे प्राय तो मतलब रेड लेमन टी जोड़ा आम कहूचु बनईकी दियंती माँ एंड एबे मु बसई एक्चुअली मो पाई गोटे कफ कड़वा वाला रेड लेमन टी बनाऊँगी देखि पारुथिबे एंड तुलसी पत्र इलायची तेज पत्र अदा सबू गोलमरीच गुंड सबू किसी पकई ता भितर गोटे हटका वाला मतलब चाय बनुची एंड ताकि जल्दी जल्दी मु रिकवरी जीबी एंड जल्दी जल्दी मु पुणी ड्यूटी जॉइन करबे एंड आपण को पुणी थरे नेक्स्ट पार्ट 2 वीडियो भी आनिबार अछि आपण मानक पई फाइनली मोर रेड लेमन टी प्रिपेयर हो जाइए चलंतु गरम गरम रेड लेमन टी रो मजा नबा एंड जल्दी जल्दी ठंडा को गुड बाय कहीदबा फ्रेंड्स फाइनली रेड लेमन टी नेला परे एबे टिके फ्रेश लागुची एंड गला टिके भल लागुची जमती जानते कि काशटा जेहेतु कंट्रोल होनी काश मु प्रबल हैरान हो राति सारा सोई पारुनी एंड तो फ्रेंड्स जेहेतु मत ड्राई कफ हो सब गोटे कफ सिरप को प्रिपेयर करे ड्राई कफ पाई एंड सेटा होची हमर डॉक्टर रेडिस रेसवास देखिपे यहाँ केवल ड्राई कफ पाई काम करे बहुत ही भल काम दिए एंड मु सब यहाँ निए हाँ गोटे डिमेरिट्स तो कही पारिबानी बट हाँ जदि आप घरे अच्छा या फिर को यूज करते तो फिर यहाँ एक्चुअली खाइला माने जमती कि मेडिसिन असर टे हुए सेमती यार भी असर अच्छी कि निद प्रबल आसो आपण बढ़िया जिनस मु देखेबी देखि पारुथिबे जो मैंने गाँव रू बिलंग्स करती से मैंने प्राय जानते यहाँ कौन जो मैंने जानी ना मुझे कही रखुची कि यहाँ एगुड़ा हूँ एक्चुअली कषा फल गाँव में मिलू प्राय तो गाँव में ही मिले कषा फल जो मान को काश होता है से यहाँ दि जाए एक्चुअली बहुत ही कषा लगे से तार ना कषा फल एंड बाबा मो पाई काली यहाँ नहीं कि आसछन्ते केवल काश जो राति सारा काश होची बोली मु सोई पारुनी
तो फिर कफ सिरप भी खाऊँ बट कफ सिरप साथी एसबू भी टी चले घरे गाँव में प्रायतः जानते तो फिर बाबा मो पाई कषा फल आनी देइचंती एंड रात जिते भी मुझे शोची या फिर दिन बेले भी तो फिर यहाँ एक्चुअली टिके टिके नहीं कि कल जाकिकी रखिले काश बंद हो जाए काश हुए तो फिर प्रायतः एगुड़ा टाउन में मिले गाँव में जेहेतु जो मैंने गाँव में थे जानी थे यार सब औषधीय गुण कौन कौन अच्छी तो फिर यहाँ भी यूज कर काश भल हाँपाई कौन कौन न कराऊँगी कफ सिरप नि कषा फल खियाऊँगी बस जल्दी जल्दी भल हो जाए जमती जानते कि देसी नुस्खा भी चलती मेडिसिन भी खाऊँगी ताकि जल्दी जल्दी भल हो गला मुझे पार्ट 2 वीडियोटा नहीं कि आसबि जेहेतु मु नेक्स्ट डे आनी कही वीडियोटा तो गोटे दिन लेट हम तो फिर से दिल से माफ़ी चाहूँगी ताकि जल्दी जल्दी मोर देह भल हो जाऊ एंड पुणी थे जाकि पार्ट 2 वीडियोटा नहीं कि आसबि से पर्यंत मो सहित बनी है रुहतु एंड मु जल्दी जाए जल्दी भल हो जल्दी जी एंड आपण पार्ट 2 वीडियो को आम ये समाप्त करूँ एंड नेक्स्ट देखा पुणी थे पार्ट 2 वीडियो टिल देन बाय बाय समस्ते निजर केयर नियंतु जत्न नियंतु जेहेतु क्लाइमेट चेंज होची तो फिर निज केयर नियंतु निजर केयर नवा सहित निज फैमिली मेंबर सहित मेंबर भी केयर नियंतु एंड समस्ते भल रुहंतु जय जगन्नाथ वीडियो जदि भल लगुच लाइक करंतु कमेंट करंतु अधिक अधिक शेयर करंतु एंड चैनल जदि सब्सक्राइब करना तेरे दयाकोरी मो चैनल को सब्सक्राइब करदे बाय।